Assalamu alaikum students, this is the second part of my lecture on communication barriers, and in this lecture I'll again discuss some of the important communication barriers. So let's start. In my previous lecture I have told you that communication barrier is a very vast term. And I have tried my best to clear the concept of communication barriers in my previous lecture, but here now I want to just go through it, a quick revision of my previous lecture. In my previous lecture I told you that communication barrier is anything that prevents us from receiving and understanding the message others use to convey their information, ideas and thoughts, and they can interfere with or block the message you are trying to send. So communication barrier हमें हमारे messages receive करने में या send करने में transmitter को या receiver को कोई ना कोई एक hindrance जो क्रिएट होती है हमारी कम्युनिकेशन में, जिसके थ्रू जिसकी वजह से हम कम्युनिकेट नहीं कर पाते, इजीली और स्मूथली कम्युनिकेट नहीं कर पाते, उस रीज़न को कम्युनिकेशन बैरियर कहा जाता है. और ये मैसेज में इंटरफेरेंस क्रिएट करता है या मैसेज को ब्लॉक कर देता है. सो एंड हियर इज द डेफिनेशन of communication barrier, that any parameter that limits the purpose or channel of communication between the transmitter and the receiver is a barrier to communication. So communication barrier ko hum ek aisa parameter consider karte hain jo limitize kar deta hai hamare communication channel ko, hamari communication process ko, hamare communication purpose ko, aur ek hindrance create karta hai, ek barrier create karta hai, difficulty create karta hai between the transmitter and the receiver. Jo message de raha hai aur jo le raha hai, dono ke beech mein jo hindrance create hogi, jo barrier create hoga, usko communication barrier kahenge. So a communication barrier may limit or reduce the ease at which we communicate, and hence द नेम बैरियर. इसको हम बैरियर कहेंगे जो रिड्यूस करता है, जो लिमिटाइज करता है हमारी कम्युनिकेशन को, हमारे कम्युनिकेशन प्रोसेस को, उसको बैरियर कहेंगे. ऑल दो द बैरियर्स टू अफेक्टिव कम्युनिकेशन में बी डिफरेंट फॉर डिफरेंट सिचुएशन. ये भी हमने डिस्कस किया था इन प्रीवियस लेक्चर के किस तरह जो बैरियर हैं वो सिचुएशन टू सिचुएशन वेरी करते हैं. एक सिचुएशन में अगर आपका कम्युनिकेशन बैरियर नॉइज है तो इट डजंट मीन कि नॉइज ही कम्युनिकेशन बैरियर कहलाएगा हर कम्युनिकेशन में. कहीं पे आपका कम्युनिकेशन कल्चरल बैरियर के वजह से रुक सकता है या अफेक्ट हो सकता है, किसी और जगह पे आपका कम्युनिकेशन बैरियर जो है वो फिजिकल हो सकता है, वो साइकोलॉजिकल हो सकता है, वो लैंग्वेज बेस्ड हो सकता है, वो जेंडर बेस्ड हो सकता है. तो ये सारी जो टाइप्स हैं ये हमने डिस्कस कर ली हैं अपने प्रीवियस लेक्चर में. तो इस लेक्चर में अब हम कुछ मज़ीद कम्युनिकेशन बैरियर्स देखेंगे. Now I want to discuss some of the important types of communication barrier, and the process of communication has multiple barriers, and the intended communique will often be disturbed and distorted, leading to a condition of misunderstanding and failure of communication. Communication barriers are the parameters which disturbed our communication process, which distort our smooth communication process, and sometimes it create misunderstanding and failure of communication. And the people who faced that communication barrier, they are fed up from communication and they withdraw their communication process mostly. ठीक है, वो अपना कम्युनिकेशन प्रोसेस
छोड़ देते हैं, ख़त्म कर देते हैं इस डिस्टॉर्शन की वजह से, डिस्टर्बेंस की वजह से, इंटरफेरेंस की वजह से। तो वो इस तरह के हमने फाइव जो टाइप्स हैं वो पहले फर्स्ट लेक्चर में डिस्कस की हैं। नाउ अब हम वी आर गोइंग टू डिस्कस सम ऑफ द मोर टाइप्स ऑफ कम्युनिकेशन बैरियर, लाइक इमोशनल बैरियर्स, एटीट्यूड बैरियर्स, फिजियोलॉजिकल बैरियर्स, परसेप्शन बैरियर्स, टेक्नोलॉजिकल बैरियर्स एंड सोशियो रिलीजियस बैरियर्स एंड मेनी मोर। इसके अलावा भी मैं आपके साथ और भी कम्युनिकेशन जो हमारे पर्सनल पर्सनैलिटी के साथ जुड़े होते हैं, जो हमारे पर्सनल जो हमारी कम्युनिकेशन को लेके जो अफेक्ट करते हैं वो भी डिस्कस करूँगी। तो आज का टॉपिक हमारा कम्युनिकेशन बैरियर पार्ट टू ये फाइनल टॉपिक होगा। तो मैं ट्राई करूँगी to discuss the maximum communication barriers in this lecture. Emotion is the chief element in our communication. So here in this slide, I'm going to discuss the emotional barriers in communication. So I want to say that emotion is a thing that we cannot overcome sometimes. We cannot control our emotion. So that is why communication is not possible without emotions. Because we are human and humans are, what can we say, that humans are full of emotions and they express their emotion. Sometimes they hide their emotions. So emotions reflect the inner world of human being. ऐसे ही है ना, हमारे जज्बात जो है वो हमारी अकासी करते हैं कि हम क्या हैं, और that is why emotional barrier is considered one of the chief barriers to open and free communication. जो हम ओपनली और फ्रीली स्मूथली जो कम्युनिकेशन करते हैं दैट इज टोटली बेस्ड ऑन आवर इमोशंस। इफ वी आर एक्साइटेड, हम बहुत खुश हैं, तो हमारी कम्युनिकेशन बहुत लाइवली होगी। बट इफ वी आर सैड, देन आवर कम्युनिकेशन इज बेस्ड ऑन अ वेरी पेसिमिस्टिक अप्रोच, बहुत ज्यादा मायूस कुन होगी ना। सो इंसान को सबसे ज्यादा जो तरबियत दी जाती है, जो उसको सिखाया जाता है, वो उसको अपने इमोशंस को कंट्रोल करना है। और स्टूडेंट्स, जब आप इस चीज़ को सोचें तो आप ये देखें कि इंसान और जानवर में जो चीज़ फ़र्क करती है ना, वो भी यही है। एक इंसान जब गुस्से में बेकाबू हो जाता है तो हम उसे कहते हैं कि ये जानवर बन गया है, इसकी सोचने समझने की सलाहियत ख़त्म हो गई है। तो इमोशंस जो है ना, वो हमारी एक्चुअल पर्सनैलिटी को रिप्रेजेंट करते हैं किसी के सामने, ठीक है। और थ्रू आउट चाइल्डहुड हमें यही चीज सिखाई जाती है कि हमने किस तरह से बिहेव करना है। इवन द रूट्स ऑफ आर इमोशनल मिस्ट्रस्ट ऑफ अदर्स लाई इन आर चाइल्डहुड, जो हमें बचपन में बहुत झूठ और जो बेएतमादी मिलती है वो बहुत अफेक्ट करती है। यानी इंसान इमोशन से बहुत ज्यादा अफेक्ट होता है। अगर बहुत अच्छा इन्वायरमेंट हो, फ्रेंडली इन्वायरमेंट हो, तो इंसान की किस तरह से इंसान की ग्रूम करता है वो, और अगर वैसा इन्वायरमेंट ना हो और बहुत नेगेटिव इन्वायरमेंट हो, तो फिर उसकी तरबियत और उसकी पर्सनालिटी किस तरह डेवलप होती है। तो इस तरह इस बात से अंदाज़ा लगाएं कि किस तरह से इंसान को सिखाया जाता है। एंड थ्रू आवर चाइल्डहुड वी आर टॉट टू बी ह्यूमन, वी आर टॉट टू बी केयरफुल अबाउट वट वी सेट। हमें बहुत ये सेंटेंसेज जैसे लिखे हुए हैं, दैट माइंड योर पीज एंड क्यूज, डोंट स्पीक अंटिल यू आर स्पोकन टू, चिल्ड्रन शुड बी सीन एंड नॉट हर्ड। ये वो बचपन की बातें हैं जो हमें पेरेंट्स अपनी बाज़ोकात बोल के और बाज़ोकात हमें अपनी आँखों से समझाते हैं, ऐसे ही है ना। अच्छा, इसको मैं थोड़ा एलैबोरेट कर दूँ। फर्स्ट सेंटेंस, दैट माइंड योर पीस एंड क्यूज, इट माइट बी न्यू सेंटेंस फॉर यू। सो इट इज अ सेंटेंस दैट एक्सप्रेस मीनिंग लाइक माइंड योर मैनर, माइंड योर लैंग्वेज, बी ऑन योर बेस्ट बिहेवियर, वॉच वट यू आर डूइंग। सो
ये सब सेंटेंस जो है ये 19th सेंचुरी में ये एक सेंटेंस डेवलप किया गया, सेंटेंस बनाया गया है, उसमें इसका मीनिंग जो है वो ये है, एंड डोंट स्पीक अंटिल यू आर स्पोकन टू। तो बच्चों, क्योंकि बच्चे बहुत मन के सच्चे होते हैं, तो बच्चों को ये कहा जाता है कि आपने तब तक बात नहीं करनी, आपने इंटरप्ट नहीं करना, आपने किसी की बात नहीं काटनी, जब आपसे पूछा जाए तब बताया जाए। तो बच्चों को भी कहा जाता है, और ये जो हमारे सब ऑर्डिनेट होते हैं उनको भी ये कहा जाता है, ताकि वो हमारी हर बात पे इंटरफेयर ना करें। इसलिए डोंट स्पीक अंटिल यू आर स्पोकन टू। एंड नेक्स्ट चिल्ड्रन से कहा जाता है, चिल्ड्रन शुड बी सीन एंड नॉट हर्ड। चुप करके देखो, आप लोगों ने सुनना नहीं है। तो ये हमारी इमोशंस को कंट्रोल करने के लिए, कि हमने ये बातें रिपीट नहीं करनी, ये बातें हमने दोहरानी नहीं है, इसलिए हम उनको ये सिखाते हैं। तो ये थ्रू आउट चाइल्डहुड वी आर टॉट टू सम ऑफ द स्टेटमेंट्स। तो मैंने कहा कि मैं आपको थोड़ा रिमाइंड करा दूं। और द नेक्स्ट पॉइंट इज दैट इमोशनल बैरियर से है, दैट एज अ रिजल्ट मैनी पीपल होल्ड बैक फ्रॉम कम्युनिकेटिंग देयर थॉट्स एंड फीलिंग्स टू अदर। इमोशनल बैरियर दैट यू आर अनएबल टू कम्युनिकेट व्हाट योर इनर थॉट्स आर, व्हाट योर इनर फीलिंग्स आर रिगार्डिंग दैट पर्सन, रिगार्डिंग दैट सिचुएशन। क्योंकि जब आपको मिसट्रस्ट हो जाता है किसी चीज़ पे, जब आपको फेयर हो किसी चीज़ पे, जब आप सस्पिशन हो, देन यू होल्ड बैक योर सेल्फ, आप पीछे स्टेप कर लेते हो, स्टेप बैक हो जाते हो कि नहीं, मुझे इससे कम्युनिकेट नहीं करना, मुझे अपनी फीलिंग्स इसके साथ शेयर नहीं करनी। एंड यू फील वल्नरेबल, यू फील वीक, एंड एक्सेसिव फेयर ऑफ व्हाट अदर्स माइट थिंक। एंड ये वाला फेयर आप में रहता है कि आपके बारे में दूसरे लोग क्या सोचते हैं और वो आपके बारे में क्या राय रखते हैं। तो ये वाली सोच, ये फेयर, ये मिसट्रस्ट, फेयर, सस्पिशन, ये इट इज अ टाइप ऑफ इमोशनल बैरियर इन आर कम्युनिकेशन। व्हेन यू हैव फेयर अबाउट अदर्स, व्हेन यू हैव फेयर अबाउट व्हाट यू आर सेइंग, यू फील वल्नरेबल, फाइन। सो एंड देन यू आर अनएबल टू डिवेलप दिस मीनिंगफुल, दिस स्ट्रॉन्ग रिलेशनशिप विद योर फ्रेंड्स और योर फैमिली और रिलेटिव्स। तो ये आपके अंदर एक वीक पॉइंट हो जाता है, और इससे आपकी लाइफ जो है वो डिस्ट्रॉय हो सकती है, ठीक है। सो अ परफेक्ट मिक्सचर ऑफ इमोशंस एंड फैक्ट्स इज नेसेसरी फॉर इफेक्टिव कम्युनिकेशन। इट हेल्प्स इन योर डिसीजन मेकिंग, इट हेल्प्स इन योर फर्दर अचीवमेंट। जब आपके अंदर कॉन्फिडेंस नहीं होगा, देन यू आर अनएबल टू मेक डिसीजंस, आप अपने लिए फैसले नहीं कर सकते, ठीक है, और आप इफेक्टिव कम्युनिकेट नहीं कर सकते। जब आपकी कम्युनिकेशंस में इस तरह के इमोशनल बैरियर्स आएंगे, देन यू आर अनएबल टू डू एनीथिंग इन योर लाइफ, कोई सक्सेस नहीं मिल सकती आपको ना, ठीक है। एंड द नेक्स्ट वन इज एटीट्यूड बैरियर्स। एटीट्यूड बैरियर भी इज वेरी क्लोज टू इमोशनल बैरियर, लेकिन इमोशंस हमारे जो होते हैं हमारे अंदर होते हैं, और हम उनको बाज़ों का छुपा भी लेते हैं, और हमारे छुपाने से हमें लग रहा होता है कि हमने इमोशंस छुपाए हुए हैं, लेकिन उन इमोशन के रिजल्ट में हमारा एटीट्यूड किस तरह से है, लोगों के साथ हमारा बर्ताव किस तरह से है, हमारा बिहेवियर कैसा है, ये हमें खुद को भी नहीं पता चल रहा होता, ठीक है। तो इसलिए एटीट्यूड को मैं अलग से एक आई कंसिडर इट अ सेपरेट बैरियर इन आर कम्युनिकेशन। सो फॉर एग्जाम्पल, लाइक सर्टन पीपल लाइक टू बी लेफ्ट अलोन, दे आर द इंट्रोवर्ट्स और जस्ट पीपल who are not very social. So, कुछ लोग introvert होते हैं, कुछ extrovert होते हैं। introvert वो लोग होते हैं जो अपने feelings को, अपने emotions को छुपा के रखते हैं, share नहीं करते। और extrovert are the people who always express their emotions and love to share things with people. वो हर चीज़ का जो स्टेटस लगा रहे होते हैं, हम अपने सोशल मीडिया पे लोगों को दिखा रहे होते हैं कि हम ये कर रहे हैं, आज हम खाना बना रहे हैं, आज हम एक्सरसाइज कर रहे हैं,
तो वो हर एक चीज शेयर करते हैं, लेकिन कुछ पर्सनल चीजें शेयर नहीं करते। कुछ लोगों के दुनिया को दिखाने का अपनी पर्सनालिटी अलग होती है, लेकिन रियल में वो लोग अलग होते हैं। तो इस तरह से जो हमारा एटीट्यूड है वो डिटरमिन करता है हमारी पर्सनालिटी को, हमारी थॉट्स को भी, कि हम क्या सोचते हैं, हम किस तरह से खुद को प्रेजेंट करना चाहते हैं लोगों के आगे। ओके, बैक टू इंट्रोवर्ट एंड एक्सट्रोवर्ट एंड अदर्स टू बी द सोशल एंड समटाइम्स एक्स्ट्रा किंगी, बोथ दीज केसेस कुड बिकम अ बैरियर टू कम्युनिकेशन। मीन्स टू से दैट द इंट्रोवर्ट पर्सन हु आर नॉट शेयरिंग देयर फीलिंग्स, नॉट शेयरिंग देयर इमोशंस, नॉट शेयरिंग देयर हिडन फीलिंग्स, और दे आर इंट्रोवर्ट एंड दे आर ऑल्सो काइंड ऑफ अ बैरियर टू देयर कम्युनिकेशन, क्योंकि बता नहीं रहे ना, शेयर नहीं कर रहे। एंड ऑन द अदर हैंड द एक्सट्रोवर्ट्स आर ऑल्सो लाइक अ बैरियर इन देयर कम्युनिकेशन, क्योंकि जो कुछ वो बता रहे हैं मे बी एट सर्फिस लेवल अपेरेंटली बता रहे हैं, बट हिडन चीजें कुछ और हैं। सो सम पीपल हैव एटीट्यूड इश्यूज लाइक द ह्यूज ईगो एंड इनकंसिडरेट बिहेवियर। हम कहते हैं कि जी इनको ईगो सेंट्रिक है, ईगो ईगोइस्टिक पर्सन है, ठीक है। तो वो हमारा जो एटीट्यूड है वो डिटर्मिन करता है। हम कहते हैं जी हम बहुत हाई क्लास से बिलोंग करते हैं, हमें ये चीज़ें सूट नहीं करती कि हम अपने आप को बहुत फ्री किसी के साथ करें, हम इनफॉर्मल वे में बात करें, हमें सूट नहीं करती। तो ये हमारी कम्युनिकेशन का बैरियर हुआ ना, हम टू दी पॉइंट लोगों के साथ बात करते हैं, हम उनके अहवाल पुरसी नहीं करते, हम उनके घर के हालात नहीं जानते, मे बी हम उनकी मदद कर सकते हो। तो ये हमारी कम्युनिकेशन में बहुत बहुत तरह से ये चीज़ें अफेक्ट करती हैं, और ये एक बैरियर क्रिएट करती हैं बिटवीन देम एंड अस। फाइन, सो दीज एम्प्लॉयज कैन कॉज वेयर स्ट्रेन्स इन देयर कम्युनिकेशन चैनल दैट दे आर प्रेजेंट इन। सर्टनली पर्सनैलिटी ट्रेट्स लाइक शाइनेस, एंगर, सोशल एंगजाइटी मे बी रिमूवेबल थ्रू कोर्सेज एंड प्रॉपर ट्रेनिंग। तो आपके बिहेवियर को लेके आजकल बहुत सारी जगहों पे हमारे कुछ कोर्सेज होते हैं, वॉलंटियरली भी कुछ लोग इस पे काम कर रहे हैं कि लोगों के एटीट्यूड उनको फ्रेंडली किया जाए और अपनी सोसाइटी को बहुत प्रोडक्टिव किया जाए। क्योंकि जब आपकी सोसाइटी ही प्रोडक्टिव नहीं होती, आप में कम्युनिकेशन गैप होता है, आप एक दूसरे से बात नहीं करते, एक दूसरे के मसाइल नहीं सुनते, एक दूसरे की तकलीफ नहीं शेयर करते, एक दूसरे की खुशियाँ नहीं बांटते, तो वो सोसाइटी भी प्रोडक्टिव नहीं रहती और वहाँ पे आप कभी भी खुश नहीं रह पाते ऐसे माहौल में ना। तो इसके लिए कुछ ट्रेनिंग कोर्सेज और कुछ साइकेट्रिस्ट भी इवन होते हैं जो आपकी एंगर को, आपकी शाइनेस को, सोशल एंगजाइटी को, ये सारी चीज़ों को कंट्रोल करते हैं। बट कुछ प्रॉब्लम्स ऐसे हैं जो इंसान को अपने एटीट्यूड में खुद चेंजेस लानी पड़ती हैं, लाइक इफ़ अ पर्सन इज ईगो सेंट्रिक और इफ़ अ पर्सन इज सेल्फिश, तो उसको खुद से ये चीज़ें सॉर्ट आउट करनी पड़ेंगी। अपने प्रॉब्लम्स को, अपने इश्यूज को वो किस तरह से ओवरकम करता है, ये उसकी अपनी एक सेल्फ एफर्ट होगी। फाइन, फिजियोलॉजिकल बैरियर्स। फिजियोलॉजी इज द ब्रांच ऑफ बायोलॉजी दैट डील्स विद द नॉर्मल फंक्शनिंग ऑफ लिविंग ऑर्गन्स एंड देयर पार्ट्स। सो इट depends on the organ system, how it works, the physical functioning in a living system, जो हमारे living system है, जो human body का जो organs हैं वो किस तरह से work करते हैं, उसके functions तो इससे affect नहीं होते, तो उसको हम physiological barrier कहते हैं। Certain disorders or diseases or other limitations could also prevent effective communication between the various channels of an organization. तो इंसान के जो अपने disorders होते हैं, कि उसकी अपना बोलने का तरीका, अगर उसके बोलने में कोई issue है तो वो obviously उसके organ का disorder हुआ ना, कि कोई इंसान सही से बात नहीं करता, shrillness है उसकी voice में, dyslexia है उसकी
की वॉइस में, उसको बोलने में प्रॉब्लम होती है, बहुत से लोग हकलाते हैं, तो ये सारे जो इश्यूज हैं ये हमारी आवाज के साथ है, हमारे लिविंग, हमारे ऑर्गन के साथ है, हमारी कम्युनिकेशन, हमारे वोकल थॉट्स में इवन अगर कोई प्रॉब्लम है, दैट आल्सो कंसिडर एज अ फिजियोलॉजिकल बैरियर. सो दीज आर सम एग्जांपल्स ऑफ फिजियोलॉजिकल बैरियर, लाइक इफ योर वोकल थॉट्स आर अफेक्टेड, इफ योर श्रिलनेस ऑफ वॉइस, डायलेक्सिया, ये सब, दीज ऑल आर फिजियोलॉजिकल बैरियर्स. बट हाउ दे आर नॉट क्रूशल, ये इतना कोई सीरियस डिजीज नहीं है. आजकल तो बहुत ज़्यादा इसकी ट्रीटमेंट आ चुका है, इसकी प्रैक्टिसेस होती हैं, उसके बाद इसको क्योर किया जा सकता है. इट कैन बी इजीली कंपनसेटेड एंड रिमूव्ड. सो दिस इज ऑल्सो अ मेजर कम्युनिकेशन बैरियर, दैट इज फिजियोलॉजिकल बैरियर. Perception barriers. Perception is basically an ability to see, hear, or become aware of something through senses. जो चीज़ें हम senses के through perceive करते हैं, समझते हैं, understand करते हैं, उनको perception कहा जाता है. ये भी physiological की तरह हमारी वो organ पे काम करता है, जिस तरह वो हमारे organ के functions को locate किया जाता है उसमें, physiology में. और अगर हमारे organ की dysfunctioning है तो उसको physiological barrier कहते हैं. इसी तरह perception में हमारे senses के through हमारे knowledge perceive किया जाता है, receive किया जाता है. ठीक है, तो perception is the way in which something is regarded, understood or interpreted. जब हम कोई चीज़, कोई कम्युनिकेशन, कोई इंफॉर्मेशन, नॉलेज, उसको अंडरस्टैंड करते हैं थ्रू आर सेंसेस और उसके बारे में जानते हैं, देन इट इज़ कॉल्ड परसेप्शन नॉलेज. बट इफ वी फील एनी हिंड्रेंस इन परसीविंग समथिंग, इफ वी फील एनी डिफिकल्टी इन परसीविंग एनीथिंग, देन इट इज़ कॉल्ड परसेप्शन बैरियर. Different people perceive the same thing differently. बहुत सारे लोग, वह हर किसी का अपना एक perception level है. बहुत सारे लोग बहुत जल्दी perceive कर लेते हैं और बहुत सारे लोग बहुत देर से perceive करते हैं. ठीक है, तो हर इंसान का perception level different होता है. This is a fact which we must consider during कम्युनिकेशन प्रोसेस. हमारी कम्युनिकेशन बेस करती है दैट द टू पर्सन दैट आर कम्युनिकेटिंग विद ईच अदर, उनका अपना परसेप्शन लेवल कैसा है. मे बी द वन इज क्विक एंड अदर इज वेरी स्लो इन परसीविंग थिंग. ठीक है, तो इफ अ पर्सन इज स्लो, देन डेफिनेटली ही हैज सम परसेप्शन बैरियर्स. उसको कोई इश्यूज हैं परसेप्शन से, जिसकी वजह से वो स्लो रिप्लाई कर रहा है, वो स्लो आपकी बात समझ रहा है, वो स्लो रिटेलिएट कर रहा है. ठीक है, सो द नॉलेज ऑफ द परसेप्शन लेवल्स ऑफ द ऑडियंस इज क्रूशियल टू अफेक्टिव कम्युनिकेशन. परसेप्शन में आपकी कम्युनिकेशन अफेक्ट होती है अगर आपकी परसेप्शन लेवल पे कुछ प्रॉब्लम है. सो ऑल द मैसेजेस और कम्युनिक मस्ट बी ईजी एंड क्लियर. If they are not easy, if they are not clear, then there is a perception barrier. So we have to locate that. Technological barriers and socio-religious barrier. These are the two aspects, two different aspects although, but the two aspects of communication barrier. I'll not go in deep down. I just give you a glimpse of technological barrier and socio-religious barrier. The technology is developing, as we know, very fastly, and as a result it becomes difficult to keep up with the newest development. Like our grandmom, grandfather are unable to use the cell phone, the Android phone,
एंड द टच स्क्रीन दे दीज थिंग्स आर न्यू फॉर देम दीज थिंग्स आर वेरी यूनिक फॉर देम एंड दे फील सम हेजिटेशन इन यूजिंग सेल फोन और टैब्स और लैपटॉप सो technology is very fast nowadays so the newness in development creates a barrier how that people are not able to understand its usage and the second thing the cost of technology is very high that people can't afford it and even most of the organization are unable to afford a decent tech for the purpose of communication only so it is a very crucial barrier the next one is socio religious barrier and in socio religious barrier we can say that the communication between a maulvi and a woman is a very is you can say is not simple women are not allowed to talk to the strange men so in patriarchal setup in patriarchal society a woman or a transgender may face many problems many issues many barriers while communicating so this is an aspect you can think about it and you can even search more detail about it Okay, students. Here are some interpersonal barriers, and I feel it important to discuss with you that there are six ways in which people can distance themselves from one another. That how people create a barrier between them and you. So the first one is withdrawal. Withdrawal is an absence of interpersonal contact. It is both refusal. To be in touch and time alone. आप किसी पर्सन से विदड्रॉ हो जाते हैं आप कहते हैं मैंने इसके साथ रखना ही नहीं है मैंने बोलना ही नहीं है तो आप उसके साथ अपनी जो इंटरेक्शन है अपनी एक बॉन्डेज है अपना रिलेशनशिप है वो खत्म कर देते हैं ठीक है द नेक्स्ट वन इज रिचुअल्स रिचुअल्स आर मीनिंगलेस रेपिटेटिव रूटीन्स डिवॉइड ऑफ रियल कॉन्टेक्ट रिचुअल्स इनको हम अपनी नॉर्म्स और वैल्यूज के कोई भी त्यौहार है ठीक है उसको हम एक रेपिटेशन के तौर पर लेते हैं और उसका जो रियल एसेंस है उस रिचुअल का उसका जो रियल एम है रियल मोटिव है जैसे हम कुर्बानी को देख लें अगर हम कुर्बानी को एक रिचुअल के तौर पर लें तो फिर उसका मज़ा आता है ठीक है हम एक परफॉर्म कर रहे हैं एक सेक्रीफाइस बट जिस तरह से नमाज है नमाज को भी अगर हम रूटीन वाइज बस एक एक्सरसाइज समझें तो उसका वो एक मीनिंगलेस लगना शुरू हो जाती है वो एक रेपिटेटिव रूटीन लगना जाती है जो कि डिवाइड ऑफ रियल कॉन्टेक्ट अगर हम नमाज में अपना कॉन्टेक्ट ही अल्लाह पाक से नहीं बना पाते अगर नमाज में हम वो चीज़ें फील नहीं कर सकते जिसके लिए नमाज बनाई गई है तो फिर वो एक मीनिंगलेस एक एक्सरसाइज अ सॉर्ट ऑफ एक्सरसाइज वो एक रह जाती है ठीक है नेक्स्ट इज पास्ट टाइम Past times fill up time with others in social but superficial activities कि हमने सिर्फ इसके साथ टाइम पास करना है मैं बोर हो रही हूँ मैं मुझे पसंद नहीं है साथ वाली अपनी फैलो के साथ मैं बैठ गई हूँ मैं बातें करना सिर्फ टू किल द टाइम ठीक है पास्ट टाइम मीन्स टू किल द टाइम के वक्त गुजारी के लिए हम एक कम्युनिकेशन कर लेते हैं थोड़ी सी लेकिन कम्युनिकेशन बैरियर क्या है इसमें इसमें कम्युनिकेशन बैरियर ये है कि हम उसके साथ सुपरफिशियल कम्युनिकेशन करेंगे दैट इज़ बेस्ड ऑन सुपरफिशियल एक्टिविटीज़ कि जिसका कोई प्रोडक्टिव नहीं है जिसका कोई एम नहीं है आप दिल से उसके साथ नहीं करना चाह रहे ठीक है आप उनसे बात नहीं करना चाह रहे लेकिन क्या करें कोई और है नहीं तो चलो बात कर लेते हैं ठीक है इसी तरह रिचुअल में आपकी कम्युनिकेशन बैरियर क्या है कि आपका रियल कॉन्टैक्ट नहीं है विदड्रॉ में भी आप विदड्रॉ हो गए हो उससे आपका कम्युनिकेशन बैरियर है आप उससे खुश नहीं है आप उससे बात नहीं करना चाहते एंड इन वर्किंग वर्क एक्टिविटीज फॉलो द रूल्स एंड प्रोसीजर्स ऑफ कॉन्टैक्ट बट नो
मोर देन दैट दैट वर्किंग एक्टिविटीज है टू द पॉइंट की बात और बात खत्म. द प्रोसेस को फॉलो किया, रूल्स को, इंस्ट्रक्शंस को फॉलो किया एंड दैट्स इट. ठीक है. और वो कम्युनिकेशन बैरियर किस तरह से है कि जितना कहा गया बस ये उतना काम किया और बात खत्म. आप उसकी डिटेल में नहीं जाते, आप उसको अच्छे से नहीं परफॉर्म करते और आप उसको जस्ट एक ड्यूटी के तौर पर लेते हैं. नेक्स्ट इज द गेम्स. गेम्स आर सटल मैनिपुलेटिव इंटरेक्शन विच आर अबाउट विनिंग एंड लूजिंग. दे इंक्लूड रैकेट्स एंड स्टैम्प्स. तो जो हमारा कम्युनिकेशन बैरियर है इट मीन्स दैट कोई बॉन्डेज नहीं है एंड वी आर प्लेइंग जस्ट गेम्स. द फोकस इज ऑन द गेम नॉट on our communication. So winning and losing and that's it. और बात ख़त्म तो गेम भी ख़त्म. तो इस तरह से it is also a type of communication barrier. The next one is closeness. The purpose of interpersonal contact is closeness. If you're not closed to anyone, then it is a sort of communication barrier कि आपकी closeness नहीं है. So good interpersonal contact promote honesty and acceptance with good communication skills. आपकी honesty, आपकी feelings, आपकी physiology, आपकी emotions, सारी चीज़ें आपकी communication में होनी चाहिए तो ही आपकी communication skills, जो हमने एक lecture किया communication skills पे, तो आपकी communication productive होती है, strong होती है. जब आपने सिर्फ एक लिमिट तक जब किसी चीज़ को लेके चलते हैं ना, जैसे विड्रॉ हो गए, रिचुअल है, एक लिमिट तक लेके चलना है, वॉकिंग है, टू किल द टाइम, गेम्स है, एक लिमिट तक है, हमने उस लिमिट से एक्सीड नहीं करना, तो वहाँ पे आपका बैरियर क्रिएट हो जाता है. ठीक है. ये भी एक इंटरेस्टिंग बात थी, ये एस्पेक्ट भी मैं आपके साथ डिस्कस करना चाह रही थी. आई होप यू लाइक इट एंड अंडरस्टैंडिंग तो आपकी माशाल्लाह बहुत ज़्यादा अच्छी होगी, है ना. चलें जी. So this is all about communication barriers and in the next week inshallah we will cover another topic. Thank you very much.